हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अभिषेक और स्वागत है आपका मेरे मिनी व्लॉग में। तो आज हम कहीं जाने वाले, जो आपके लिए होगा सस्पेंस। ये है हमारा आलीशान हॉस्टल। अब यहाँ से हमने ऑटो ली मेट्रो स्टेशन के लिए। अब मेट्रो स्टेशन पे पहुँचने के बाद हमें यहाँ से जाना है एसएमवीटी स्टेशन। एसएमवीटी स्टेशन जाने के लिए अब हम मेट्रो लेंगे। ये मैंने टोकन लिया और मेट्रो थोड़ी सी खाली थी। वैसे मैं अभी फ़िलहाल बैंगलोर से इंजीनियरिंग कर रहा हूँ और सेकेंड ईयर अभी हमारा फ़िलहाल ही ख़त्म हुआ है। मैं आपको एसएमवीटी स्टेशन के बारे में एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताना चाहूँगा कि ये इंडिया का फर्स्ट ऐसा स्टेशन है जो कि एयर कंडीशन है। और ऐसी मुझे ऑटो मिली और मैं वो स्टेशन पर पहुँचा जहाँ मुझे बहुत अच्छी वाइब्स आ रही थी। अब यहाँ ऐसे ही हमारा आज का दिन बीत गया और बाहर का नज़ारा जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत अच्छा है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड डू सब्सक्राइब माई चैनल फॉर मोर सच मिनी व्लॉग्स।